समुद्री रोड की तरफ से आने वाली ट्रैफिक जब रफीक चौक दारुल एहसान यू टर्न क्रॉस करेगी तो वो आगे जाल की तरफ नहीं जा सकेगी, क्योंकि यहाँ पर डायवर्शन लगी हुई है। ऐसी तमाम ट्रैफिक को हदायत है कि वो अंडरपास इस्तेमाल करे। अंडरपास से यहाँ से जाएगी अब्दुल्लापुर, अब्दुल्लापुर से लेफ्ट टर्न तारकाबाद वाला फ्लाईओवर, वहां से रेलवे स्टेशन चौक, और वो वहां से आप GTS जनाब नारियटा की तरफ जिधर चाहें जा सकते हैं।